جناب آصف شیخ رشید صاحب، بزرگوں اور نوجوان دوستوں، اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے مائیں اور بہنیں، صبح سے میری گرفتاری کی خبریں گشت کر رہی ہیں پورے شہر میں، میری گرفتاری کی بات چل رہی ہے، اور صبح سے میں بھی نیا پورا میں چل رہا ہوں۔ آج نیا پورا مکمل کیا گیا، آصف صاحب نے گھر گھر دستک دی۔ میں آپ کو چند مصرے جو اس تعلق سے میری جمعہ کی تقریر کے حوالے سے جو واویلہ مچایا جا رہا ہے اور عوام کو گمراہ کرنے کی اور دھوکہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ چراغ جس نے اجالوں کی پرورش کی ہے، چراغ ہی سے اجالے ثبوت مانگتے ہیں۔ ہم اہل دل سے ہماری وطن پرستی کا وطن کو بیچنے والے ثبوت مانگتے ہیں۔ وہ لوگ، میرے پیشوا مقررین نے بھی کہا کہ جو لوگ بار بار قوم ملت کا سودا کرتے رہے، جو لوگ بار بار قوم ملت کے مفادات سے آنکھ چراتے رہے، وہ لوگ جو قوم ملت کے ایک روپی اور ایک ووٹ سے چن کر گئے اور اسمبلی اجلاس کو، ناگپور اسمبلی سیشن کو پکنک بولتے رہے، وہ لوگ ہماری باتوں کو جو خلوص پر مبنی ہے، جو شہر کے مفادات کے تعلق سے ہے، جس کے بارے میں ہم نے اس لیے کہا ہے کہ گزشتہ 5 سالوں میں یہ آپ کا سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ رہنے بڑھنے کی بات کیوں ہو رہی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ 5 سال ایک عہدے پر آصف صاحب براجمان رہے ایم ایل اے، اور ایک عہدے پر ان کے مخالفت میں جو الیکشن لڑ رہے حضرت وہ براجمان رہے سابق ایم ایل اے۔ تو ہم یہ بھی تو دیکھیں گے کہ 5 سال تک ایم ایل اے صاحب کیا کر رہے تھے اور 5 سال تک سابق ایم ایل اے صاحب کیا کر رہے تھے۔ ظاہر سی بات ہے یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا کہ نہیں، پچھلے 5 سال جب وہ اسمبلی میں تھے ان کا تو موازنہ آصف صاحب سے کیا ہی نہیں جا سکتا۔ مولانا یوب آصف صاحب نے کہا کہ 0:00 چنڈی مار کا لقب۔ جیسے ہی میں نے صبح واٹس اپ کھولا، بولے رمیز اظہر کا منہ کالا کر دیا جائے۔ اگر اس نے ثابت نہیں کیا کہ انہوں نے نویرہ شیخ سے توڑی کی ہے تو ان کا منہ کالا کر دیا جائے گا۔ میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میرا منہ کالا کر دو گے تو سیاہی تو دھل جائے گی۔ ظاہر سی بات ہے 4 لوگ ہنسیں گے تو 10 لوگ ناراض بھی ہوں گے میری ہمدردی میں، مگر جو کالی پورے شہر کے منہ پر آپ نے لگائی ہے ڈنڈی مار آمدار کا خطاب لا کر، وہ کالی کبھی نہیں بھولے گا۔ اس کالی کا کیا کرو گے؟ آپ نے جو ہمارے نوجوانوں کے اوپر داغ لگایا ہے کہ میرا شر سر سے چھپ گیا، پولیس کی کہنا چاہیے کہ منہ بھرائی کے لیے ہمارے شہر کے نوجوانوں پر جو داغ لگا، ابھی ڈاکٹر شریف صاحب چھٹ کے آ گئے بری ہو گئے، تو ہمارے شہر پر جو داغ لگایا ہے آپ نے تو وہ داغ تو کبھی نہیں دھلے گا، اس کا کیا کرو گے؟ ایم ایل اے تھے تو 4 سال بعد ایک منسٹر کے پاس گئے، انل دیشمکھ کے پاس، فوڈ سپلائی منسٹر، تو اس نے پوچھا آپ کون ہو؟ 4 سال کے ایم ایل اے ہیں، کارکردگی دیکھو، کارکردگی۔ 4 سال کے ایم ایل اے ہیں، انل دیشمکھ کے آفس میں گئے تو اس نے حیرت سے دیکھا، بولے حضرت آپ کون؟ تو ان کے ساتھ والے نے کہا کہ مالے گاؤں کے ایم ایل اے ہیں۔ کیا بات کر رہے ہیں، پہلی دفعہ دیکھیں۔
साहब ने 50 काम किया तो इसका मतलब वो कबूल कर रहे ताली बजाए इसका मतलब उन्होंने कबूल कर लिया कि हाँ आसिफ साहब ने 50 किया था तो अब मैं 60 काम करूंगा कौन गारंटी लेगा नहीं नहीं आप लोग लोगे कोई कोई गारंटी लेगा तो हाथ उठा दे भाई नहीं लेने वाले हाथ उठा दो वो आज देखो यहाँ जहां तक नजर जाए कोई आपकी गारंटी लेने के लिए तैयार नहीं है कि आप 60 काम करोगे इसलिए कि ये कह रहे हैं जाफर नगर के स्टेज से कि मैंने पावर की लाइन बदलने के लिए माने गांव में पावर बिजली सप्लाई के लिए 250 करोड़ रुपए का बजट लाया था क्या हो रहे हैं 250 करोड़ अगर आप बोलेंगे ना कि तारे लो ये पेन लो लिख के बताओ कितने सीपर होते 250 करोड़ रुपए का बजट लाए कहीं पर कोई पावर की लाइन बदली नहीं गई तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि दो बातें इसके अंदर या तो 250 करोड़ आपके पास सिल्लक है बराबर एक नहीं या तो आप झूठ बोल रहे हो एक पढ़ा है स्कूल में उसने कहा कि यार 5 बतख है अब बीच वाली बतख बोल रही है कि मेरे आगे 3 बतख है मेरे पीछे 4 बतख है तो कुल टोटल कितनी बतख हुई तो बोले जब 5 है और ये ऐसे बोल रही है तो कैसे टोटल मास्टर साहब उसको 10 रुपया दिए बोले इसका जवाब बता तो पढ़ान बोलता बीच वाली बतख झूठ बोल रही क्या बोला बोले बीच वाली बतख झूठ बोल रही है मास्टर साहब तुमको इतना भी नहीं समझता तो ये या तो 250 करोड़ आपके पास सिल्लक है या तो फिर आप झूठ बोल रहे हैं और ज्यादा करीने कयास बात यह है कि आप झूठ बोल रहे हो इसलिए कि आपका पुराना रिकॉर्ड बोल रहा है कि आप बार बार जब से 2007 से आए हो आप बार बार झूठ बोलते रहे हो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं आईपीडी स्कीम चालू है 40 करोड़ रुपए की स्कीम वो ठेकेदार काम करने का नहीं बोल रहा था क्यों इसलिए कि शहर की जो गुंजान आबादी है उसने देखा नहीं था ठेका ले लिया उसने आसिफ साहब ने यूपी तक दौड़ा दौड़ा कर उसकी वाट लगा दी यूपी का दौड़ ठेकेदार आईपीडीएस की उसका दफ्तर बंबई में यूपी में था यूपी का ठेकेदार रहने वाला बंबई में दफ्तर उसने ठेका ले लिया अपने यहां पे 35 करोड़ का काम आईपीडीएस का तो आसिफ साहब ने यूपी के मिनिस्टरों को लगा दिया जो साबिक मिनिस्टर थे कांग्रेस के दौर में मरकजी वजीर थे उनको लगा दिया फोन बोले इसको पकड़ो नहीं तो मैं इसको ऐसा ब्लैक लिस्ट करूंगा कि पूरे हिंदुस्तान में कहीं काम नहीं कर पाएगा हाथ जोड़ के आया आसिफ साहब ने उसको बोला कि ये तू इतनी गुंजान आबादी है मुसलमानों की आबादी है इससे तू काम करने का नहीं बोल रहे तो उसको जो तकलीफ आएंगी मैं खड़ा हूं तू काम कर मैं तेरे साथ हूं मेरे शहर का काम है अगर ये काम नहीं होगा तो 25 करोड़ रुपया जाया हो जाएगा आज जो काम हो रहा है इस्लामपुरे में काम हुआ अजीत कैलो स्टेडियम के पास काम हुआ नया इस्लामपुरे में काम हुआ तो ये हजरत बोल रहे हैं कि मेरी वजह से वो काम हो रहा है आईपीडीएस का फुल फॉर्म भी नहीं बता पाएंगे हमको बोल रहे थे कि यार ये एनआरसी का फुल फॉर्म नहीं बता सकते एजाज भाई ने बताया कि नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजंस कौमी शहरी रजिस्टर हजरत आप एमएलए का इलेक्शन लड़ रहे थे एमएलए का फुल फॉर्म बता दो जाहिर सी बात है ये ऐसे लोगों के साथ लड़ने के लिए निकले हैं कि यकीन जानिए कभी ये चैन और सुकून से इलेक्शन लड़ लेंगे तो जो बोलना वो हार जाऊंगा क्यों अलग अलग नोचने वाले सब इनके साथ हमारे डॉक्टर मुहिद्दीन साहब कहा करते थे इनकी हालत क्या हो गई है हमेशा दुश्मन जहां की निगेबानी में रहना है सुनो गौर से इनकी हालत आज क्या है आसिफ भाई दौड़ा है कुछ मिल नहीं रहा क्या करूं पानी दिखा कूद गया बोले अपने को तैरना आता खड़ा भी तीर लेते हैं और वाकई सही बात मुफ्ती साहब बहुत अच्छे तैराक हैं और खड़ा तीर लेते कुएं में भी तीर लेते हैं मुफ्ती साहब ये तो है सलाहियत भी मानना भाई पड़ेगा अपन इंसाफ पसंद लोग है जो सच्चाई है उसको अपन मानते तो ये बोले अपन तो खड़ा तीरना बहुत मुश्किल है हाँ केरल में भी तीर रहे थे मेरे पास कोई है तो ये खड़ा तीरना बहुत मुश्किल है दोस्तों खड़ा बहुत मुश्किल है तीरना और सही में मुफ्ती साहब खड़ा भी तीर लेते हाँ उल्टा भी तीर लेते पीठ के बल ये भी मुश्किल काम है तो देखे पानी है बोले आसिफ को तीरना आता नहीं छप से कूद गए अब कूद गए हम मालूम ही नहीं अंदर
मगरमच्छ भी है, घड़ियाल भी है कि नहीं? मगरमच्छ घड़ियाल है कि नहीं? उधर से कौन आएगा एक करोड़ दे दो, उधर से कौन आएगा है कि नहीं? सर एक से एक आइटम है उनके साथ। तो हमेशा दुश्मने जहाँ की निगहबानी में रहना है, जहाँ घड़ियाल रहते हैं उसी पानी में रहना है। ये सब घड़ियाल मगरमच्छ कैसे इनसे पुरेंगे और किस तरीके से आसिफ साहब का मुकाबला करेंगे, एक सवाल है दोस्तों। ये कौन सी सियासत है? एमआईएम का कोई काम होगा तो आप बताओ, जो लोग एमआईएम में 5 साल से हैं उनका कोई काम होगा तो बताओ। एनआरसी लगेगा, एनआरसी अल्लाह ना करे आए, अगर आया तो क्या हम हैदराबाद ढूंढने जाएंगे हमारे कायद को? जाहिर सी बात है उनका फोटो बता रहे, अब एसी साहब का वीडियो बता रहे। मैंने वहां कहा था कि अगर लड़के का बाप पसंद आया तो लड़की नहीं दे देते, सही है कि बात? लड़के का बाप बता रहे, लड़के का करीब बता ही नहीं रहे। लड़के के अंदर क्या सलाहियत है, क्या काबिलियत है, उसकी मार्कस कितनी है? 0 मार्कस है कि 34 मार्कस है, पासिंग है कि नहीं है, ये नहीं बताते हुए लड़के के बाप को सामने कर लड़के के बारे में बता ही नहीं रहे। काम क्या करता हो? जगह चुट्टा है। काम करता भी कि जगह चुट्टा है, बता ही नहीं रहे। जाहिर सी बात है दोस्तों, इलेक्शन हो रहा है, आसिफ साहब का 5 साल सामने है और आपका 5 साल सामने है। आपको सीधी सीधी बात करना चाहिए कि माफ करना दोस्तों, मेरे से कोई काम नहीं हुआ था, अब कोशिश करूंगा। इतना ही बोल के इलेक्शन लड़ सकते हैं, मेरे हिसाब से दूसरा मिसरा बोल ही नहीं सकते, कोई है ही नहीं। और आपको एक बहुत खतरा है, देखो समझने वाली बात है, रोने वाली बात है। अभी मुझे पता चला है, मैंने कुछ दिन के भी जलसे में कहा है कि नबी अहमद वाली हरकत करेंगे, बराबर है ना? जब आदमी, हाँ जब आदमी डिपॉजिट मार खाता और सामने वाले को पूर्ण नहीं पाता तो दो काम करता, या तो दांत काट लेता, बराबर है ना? या तो बोलने लगता तो हम लोग इसलिए रोता कि जल्दी से कोई आके बचा ले। कोशिश करेंगे ये वो रोएंगे स्टेज से, लोगों को बोलेंगे असदुद्दीन अवैसी साहब की लाज रख लो, लोगों को बोलेंगे मेरी लाज रख लो, मेरी इज्जत रख लो। मगर दोस्तों मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जो काम आसिफ साहब ने छेड़ा है वो बहुत बड़ा काम है, उस काम को मत भूलना, उर्दू खर को मत भूलना, फलावर ब्रिज को मत भूलना, आसिफ साहब की उन दर्सी किताबों की तकसीम को जो 13,500 घरों तक पहुंची है उसको मत भूलना दोस्तों, वरना हम इतना बड़ा अपना नुकसान कर लेंगे रोए रोए नहीं आएंगे। 5 साल याद रखना, टारगेट हो जाएंगे हमने अगर पप्पा लगा लिया अपने ऊपर रिमाइन कर दो, इस ठप्पे से बचना है। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, वक्त बहुत कम है, आसिफ साहब को वक्त देना है हमें, फिर बातें होती रहेगी। खुदा हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।